So you can start now, ma'am. Yes, so I didn't want anybody to miss on it. Just I'm showing how do, did we go to the, I mean, reach the calculation. So I'll be showing you that. I hope aap sabko screen dikh raha hai. Yes, ma'am. Okay. All right. So the case study was like plan a day's menu and calculate calories for a 30 years old girl who weighs 98 kgs. Okay. Her height is 155 centimeter. She's taking medication for hypothyroid and has PCOD. Or she also has a compulsive eating problem. Now, my role was that, देखिए ये जो compulsive eating problem को देखना and you know PCOS को manage करना is person to person. Basically, PCOS weight loss करने पे ही manage हो जाते हैं. Some people might need metformin. It is if it is very severe. There are some Ayurvedic you know drugs also which are available. But if you go to a nutritionist, generally our way of healing is weight loss and a balance and good diet. Lot of you know live energy foods. That is what we give. There is no other treatment what we do. Okay. So first is that how would you calculate the ideal body weight, the BMI, and the calories? Okay. Strategies we can discuss later. So now this is you know what I wanted you to know. According to Broca's index, 155 is the height, as I told you. Minus 100 comes to 55 kg. So 55 kg would be her maximum weight what she should carry. Okay. Now 155 centimeter in meters is 1.55. So 1.55, if you multiply it twice, why? Because I have put the BMI ka formula, height into meter square. So 1.55 into 1.55 is 2.40. And from the case study, you can understand that the weight was 98 kgs. Okay, so 98 divided by 2.40 means her BMI is coming to 40.8. Imagine the BMI is so high. So can anybody tell me how much should the BMI be? Any one of you? Ma'am, not more than 23. So yes. For her, we can go up to 25 at least if she's so much. Right, because it is really too much. Okay, so very difficult to get to the ideal weight, but we can think of at least 25. Because 40 hai, it is like morbid obesity. So we can think of 25. So what we will start, the strategy would be 55 into 20 kilocalorie, 1100 kilocalorie. Okay. That is what we should be giving. We can go till 1000 also. Aap 1100 se 1000 bhi ja sakte hain. You can go till 1000 kilocalorie. Okay. Ma'am, so, one question hai. Hum starting mein itna calorie down karke hum plan karenge diet plan kyunki 98 matlab she must be eating more than 2000 matlab maybe may not be but maybe to 2200 according to body weight. Yes. So should we go so much down or we should go down? No, this much according to 20 kilocalorie 1100 kilocalorie is fine. If you know why, because if we go more than this, this will be gradual only. What we can do is we can divide the meals. Okay. We can definitely divide the meals rather than telling her to, have lots in one go. We can tell her to have in small and frequent intervals. But calories, so we have to decrease. Okay. Why? Because again, I'm telling you, this is what you're asking about ideally to be done. Ideally, this is the formula what we actually apply in our books also. Secondly, if a person is not losing even 2 to 3 kgs in the first consultation with you, the person will not come back to you, will lose all the hope. So somewhere you have to decrease it. And then, like I told you, you have to analyze their lifestyle.
if the person is generally the PCO girls who a person who is 40.8 BMI, they are not active people. You tell them to exercise, they will not. So then you have to tell either if you want to increase it, then try to. This is what a nutritionist would do. That's what I'm telling you. That we will give them just 1000 or 1100 kilocalorie because we generally take a 30 minutes to 40 minutes of exercise on an average for a person, which burns hardly 200 kilocalories, 200 to 300 maximum. Okay. A person with 40.8 BMI is not a very active person. That's why we first take a recall ki aap karte kya ho, kya exercise karte ho, kya khate ho. If the person is really active, then you can give more than, you know, you can go till 1200 kilocalorie. But you have to analyze whether how much is the person working out. That's why I was asking you about the asanas or the exercise you would recommend, because both goes hand in hand. You go to a nutritionist, she will not give more than this calorie because calorie, see, we have to put the person in a negative calorie balance. इट मीन्स जो वो खा रहा है और जो वो स्पेंड कर रहा है वो बराबर नहीं है, इसीलिए वो इतने सालों से मोटा हुआ है. तो अभी हमको क्या करना है कि जो वो खा रहा है उसको कम कर देना है, नेगेटिव एनर्जी बैलेंस में डालना है, और जो स्पेंड कर रहे हैं उसको हम लोगों को बढ़ाना है. एंड दिस इज नॉट अ वेरी लो यू नो किलो कैलोरी डाइट, बिकॉज इफ यू सी आउटसाइड पीपल डू गो यू नो टू 700-800 किलो कैलोरी पर डे. So this is a diet which will give everything till morning to night, will give at least one chapati, will give sprouts, will give dal, will give sabji. People even give 700 kilocalorie. Jo aapme se koi us din pooch raha tha detox diet kya hota ma'am, that's just a fruit juice based diet, to wo 500 calorie deta hai. Okay, nariyal pani aur fruit juice. So people even go to 500 kilocalories. Okay, so we nutritionists generally don't go that much, but we can give 1,100. If she is working out more, we can give 200 more. But like I told you in the previous classes, the range would be, can anybody tell me the range for weight loss diets, the kilocalorie ranges? Anybody who attended the last class, there I had shown the range. Ma'am, till means till how much you can give less, that's what you are. From how much to how much? General range kya hota hai? Weight loss calories. Ma'am, for men, you say men and women separate, right? Yes. Yeah. See, men, so, I told you how much. Yes, tell me. Men, you said between 1200 to 1600. Very good. Excellent. So we should not go lesser than 1200. So we can give something between 1200 to 1600. For females, we should not go, I told you, less than 1000 kilocalorie. And here we are giving 1100 kilocalorie. The patient will be continuous in follow up with you. In case she is telling ki mujhe bahut zyada down lag raha hai, par aap dekho maine calorie kaise diya hai. Okay, to fir aapko nahi lagega ki patient ko itna down lagega. So this is what you can give. Poha with vegetables. Now one exchange of cereals I told you that day is 30 gram, right? पोहा थोड़ा ज्यादा देंगे, 30 ग्राम पोहा तो पक के बहुत कम होगा, एक कप नहीं भरेगा. सो वी कैन गो टिल 50 ग्राम. ओके, सो 30 ग्राम वाज गिविंग 100 किलो कैलोरी, सो नियरली इट विल बी 50 ग्राम, इट विल गिव नियरली विद वेजिटेबल्स, इट विल गिव नियरली 230 कैलोरीज. क्योंकि वेजिटेबल्स को भी हमें लेना है, नट्स को भी कैलकुलेट करना है, एवरेज यही देता है. बहुत हैवी प्रिपरेशन हो तो इट गिव्स 250 किलो कैलोरी. Why? Because this is 50 gram. So 30 gram mein 100 kilo calories. So 50 grams mein kitna hua? 30 grams mein 100 kilo calories. 50 grams mein kitna aa raha? Around 180. So around 180 and little bit, you know, your vegetables and peanuts will give. So the calorie would be 220-230 kilo calorie. Similarly, buttermilk. Vegetable. Yes, tell me. It is compulsory. Vegetables, everything. Because just normally, idea, you know, because. No, is it fine if she'll not add vegetables? Because at my place, like, we don't add any vegetable in poha. I know. I think you add sugar or jaggery, right?
No, ma'am, plain salt and typical poha, not with vegetable. Haan, I know that, but here we are, the girl is having PCOD, okay? Yeah. And we need to increase her vegetable intake. So poha without vegetable will be, she will again put on weight. That's why I've added with veggies, otherwise no. Okay. Okay, ma'am. So this is for a girl who's 40, you know, uska BMI is 40. We give her easily assimilable carbohydrates, she will digest and that's all. It will increase her weight. Yes. In that case, ma'am, she can take plain poha and steamed vegetables also. Like yes, that can be. I have just written with vegetables. So that is her wish. She can take without vegetables in poha. She can take steamed vegetables. But you know, when client come to you, they tell you, kuch aisa do jo sab ek bar mein ho jaye. They don't want to cook so many times, but that's their wish. Then also the calorie would be this only. What okay. about the oil in this? That is not calculated, or it's calculated in the 230 only. Oil? Because poha will be made with oil, right? Yes, yes, yes. So you can just, you know, calculate for half, 1 teaspoon. So tell me how much is 1 teaspoon. That's what it is calculated together. It has oil, it has, you know, vegetables. So this is the kilocalorie generally it comes. 180 aise aage aapka. 180 plus 40 is how much? Okay. 220. 230. Okay. So if you add vegetables, I think it will slightly increase more. Peas add karte hain isme zyadatar for weight loss and beans add karte hain. So with everything, it will come to 230 to 250. Not more than that. Poha will not give more than that. You can give buttermilk along with them, along with the poha. Now, if you see here, buttermilk 3 glasses, 375 ml. ये मैंने आपको notes में दे दिया था ये वाला gives 50 kilo calories. Okay, so 375 ml gives you 50 kilo calories. So how much 250 ml will give? You can divide and find. It will come to 30 to 35 kilo calories. Because 375 ml में 50 kilo calorie है, 250 ml एक cup का होता है, so it will come to nearly 30 to 35 kilo calorie. That's what buttermilk will give. So how much it comes to? 230 or 250 with 30? How much the breakfast comes to? Around nearly 260 kilocalories, okay? Or if you want to make it 250 also, then also it is 280 kilocalories, okay? Then in the mid-morning, you can give sprouted moong salad, which is 100. So 280 plus 100. 280 plus 100 is 380. 380. Or you can give, this is oblique, or you can give apple. So that is also 100. So that's that makes 380 kilocalorie. How much is left out of 1000? Ma'am, 660, right? Huh. Okay, 670, yes. 670. So 670, still we are left with 670 kilocalorie, isn't it? Hmm. So still, so do you think khana kam ho raha hai? No, ma'am. Quite a lot. Imagine, fir lunch mein we have given her spinach soup. I am giving you this, is this can be a dinner option also. One thing we have to give light. So we have given her spinach soup, which is giving 50 kilocalorie. Kyunki 100 gram mein, you know, 25 kilocalorie generally comes. And you add other things. So soup generally always in an average doesn't give more than 50 kilocalorie. Unless and until it is creamy soup. Roasted paneer, 40 gram. Abhi aap isme back jao. Just a second. Ye wala. Cheese, 1 cube, 15 gram, 50 kilocalories, okay? So, roasted paneer, 40 grams, nearly gives you 120 kilocalories. So, how much it comes to? 380 plus 50 plus 120. So, 380 plus 170. How much is it? 530. Okay, now if I add one chapati here also, how much it becomes? 630 kilocalorie, right? Okay. Still we have 300 kilocalorie to be given. 400 kilocalorie to be given. So we can give, you know, one chapati, sabji, dal, everything in the night along with salad. That will be 300. In between we can give, again we can give half fruit or we can give few almonds. Okay, we can give buttermilk, we can give sattu, so many things of 100 kilocalorie. So do you think this, ab iske baad bhi I will give one fruit and I will give a complete dinner. Jisme, you know, 1.5 roti hoga, dal hoga, still
maximum it will come to 300 kilocalories. So if you see this kind of a plan, this is no way less. क्योंकि पेशेंट को आप 6 बार खाना दे रहे हो और यू आर गिविंग द क्लाइंट 3 times फूड 6 times. सो दिस इज नो वे यू नो लाइक somebody was asking कि बहुत लो डाउन होगा. लो डाउन नहीं होगा. ओनली थिंग वो ज्यादा ज्यादा करके रोटी खा रहे होंगे और उनका लॉन्ग गैप होगा जो इसमें आप कवर अप कर रहे हो. और अगर वैसा नहीं भी होगा तो रोटी या कार्ब्स का अमाउंट ज्यादा रहा होगा विच यू आर ट्राइंग टू डिक्रीज. वन ऑफ यू हैज सेंड मी यू नो क्या बोलते हैं कीटो डाइट भेज दिया है किसी ने. लोग वो भी यूज करते हैं. उसमें उन्होंने क्या किया है, दे है शी इज गिवन पोहा विथ वेजिटेबल्स मिड मॉर्निंग. आई थिंक शी इज गिवन वन एप्पल एंड लंच एंड डिनर इज जस्ट रोस्टेड चिकन एंड ग्रिल फिश. देर इज नो रोटी, जस्ट ग्रिल फिश विथ सैलड एंड रोस्टेड चिकन विथ सैलड. दैट ऑल्सो कैन बी डन. And she has very well calculated it from an app. Calculation is pakka. That's really good. But she, that's a keto diet. I have commented that. Jinhone bhi mere paas bheja hai. That is also not bad. She will really lose weight. Only thing, she will come back to the normal eating pattern after few days. Kyunki kitne din aap grilled chicken or grilled fish khaoge? Bachpan se nahi khaya to mushkil hai na? So definitely the you know person who has done that will get a better result as compared to this kind of a balanced diet. But the issue will be that the client will not stick to that kind of a diet for long. But you can give for the start because the results are good, so they are really happy. So this is how you calculate. Still anybody has got doubt, because I try to see, I have taken out the ideal weight, I have taken out the BMI, I have shown you how to calculate the calories, I have shown you how to prepare the menu and how much calorie it will come to, and the exchange list from which you calculate the calories. So this is for breakfast, mid morning, lunch, 3 things I have calculated. Similarly you can give dinner. Otherwise you can do one thing, yahan aap chapati, dal, sabji de sakte ho, and this can be given for dinner. Okay, so that is you know the calculation which you should be doing. Anybody else in still? Ma'am, many people want to have milk in the night before they sleep because they feel if you eat at 7 they feel hungry before they sleep at 10 or 11. So we can give that half cup milk. Can give, but milk doesn't. Or what else if not milk? Then what else? Milk cannot doesn't suit people with PCOD. Honestly speaking. Okay, so then we can give the dinner at 8 and tell them to sleep early, because see somewhere we have to decrease the calorie content. Agar sab kuch hi denge whatever the patient is demanding, to fir calorie kaise kam hogi? Fir exercise bada dijiye, give milk, but then tell her to exercise well. गिरी जाऊंगी मैं सोच के. जस्ट टेल मी इज इट फीजिबल, करते हैं लोग विद 40 टू अंडरस्टैंड माई डियर्स, यू आर ऑल योगा ट्रेनर्स. And we be practical. I am talking about the case study of a girl who is, her BMI is 40. उसका शरीर हिलना भी उसके लिए मुश्किल है. कभी देखा है 40 BMI वालों का? I know. दूर से नजर आने के लिए मैंने 10 से 12 ही दिया था सूर्य नमस्कार. हाँ correct. क्योंकि जिसने 25 सूर्य नमस्कार दिया, I was like oh my god. Because body weight भी इतना ज़्यादा है कि वो नहीं कर पाएंगे beginning में. नहीं कर पाएंगे. So be very practical. That's why I asked about the asanas also, because हम लोग भी health coach की तरह काम करते हैं. And although we don't teach yoga, but we also give them asanas or you know the kind of exercises. हम लोगों ने भी खुद को थोड़ा educate किया है. But imagine 25 सूर्य नमस्कार, she will leave you. But ma'am, she's doing 18 every day in my class, so she has to go only 6 more. Yeah. 18 with a BMI of 40, are you sure? Yes, yes, she's doing it. She's young, so she can do. Because I know the kind of clients come to me. They are young girls. You tell them 25 Surya Namaskar, they will vanish. वो अपना पानी भी उठा के घर पे नहीं पीना चाहते हैं. You know, their mothers are always complaining. So I would suggest you 40 BMI है. Let her, you know, settle down little bit. थोड़ा थोड़ा आप exercise दीजिए. जैसे 10 to 12 is fine. Let her come to a BMI of 35, 34.
then increase the intensity of exercise. Don't overburden her body with very low calorie diet and very high exercise. हो ही नहीं सकेगा, है ना? तो try to, जैसे आपको diet plan बहुत ही practical बनाना है, जैसे कि मैं आपको clear बोल रही हूँ, कहीं भी कुछ कम नहीं करेंगे तो weight कहाँ से कम होगा? आपको client को समझाना है, या तुम खाने में compromise करो, या तुम exercise में करो. And they are very smart. वो आपको सामने बैठ के बोल देंगे, I am not an exercise person. या कोई बोल देगा, मैं diet कितना भी कम दे दो, मैं चला लूंगी, but you know, exercise करने को मत बोलो. So there are two categories. Even with both the categories, I don't know, 25 Surya Namaskar would be possible or not. Honestly speaking, till I know, it will be difficult with a BMI of 40. Okay. I think it depends upon person to person. So can we give them jaggery little bit and sesame seeds after lunch? Thoda sesame ke saath jaggery aise kuch. Because inko bhi meetha ki aadat hai, meethe ki aadat hai. So one small piece of jaggery is okay. उनको मतलब खाने के बाद मीठा खाने की आदत है, हाँ, तो उनको बोलो छोड़ दो वो आदत. मैम हम राइजिन और प्रून्स भी दे सकते हैं ना, जिससे मीठा खाने का आदत है, तो सो दैट फाइबर भी जाएगा और वो भी वही चीज करेगा. वेरी कंसेंट्रेटेड सोर्स ऑफ शुगर, दीज आर वेरी कंसेंट्रेटेड सोर्स ऑफ शुगर. अंगूर में जितना शुगर होगा, रेजिन में वो ड्राई होके कंसेंट्रेट हो जाएगा. तो ये सब जितना आप दोगे उसका वजन बढ़ेगा. वंस इन अ वाइल दे कैन गिव, यू कैन ऑलवेज गिव वंस इन अ वाइल, है ना? यू कैन नॉट टेल अ पर्सन टू स्टॉप लिविंग अ नॉर्मल लाइफ. बट अगर रिलीजियसली वो रोज लंच के बाद खा रहे हैं, तो इट इज ग्लूकोज प्लस ग्लूकोज, समझ लो आप क्या होगा. मैम तो लेकिन अगर किसी को चाय पीने की बहुत ही आदत हो, तो वो बटर मिल्क की जगह चाय दे दी तो चलेगा क्या? कैलोरी थोड़ा चलेगा, बिल्कुल चलेगा. जस्ट शुगर फ्री कर दीजिए उसको. मुझे आदत है, मैं नहीं छोड़ सकती. आई लव टी एंड काफी लोगों को वो एक्टिविटी यू नो बूस्ट देती है, तो आई डोंट टेक शुगर इन टी, दैट्स ऑल. ओके एंड मैम, इसके साथ अगर हम थोड़ा मतलब जैसे खाने के एक से डेढ़ घंटा बाद बोलते हैं गर्म पानी पिया तो वजन कम होता है, तो ये सब टिप्स भी अगर उनको दे तो हेल्प करेगी क्या? वो टिप्स आप दे सकते हो, बट एक्चुअली ये हेल्प नहीं करता. आपने देखा है कभी हेल्प करता है? एक्चुअली सुना हुआ है कि खाने से डेढ़ घंटे बाद गर्म पानी पीना चाहिए. मैंने ऐसे भी एक को देखा है जो क्लास के लिए घूम रही है, सारा दिन गर्म पानी पीती है, और बीएमआई उनका 36 है, कुछ कम नहीं हो रहा है. तो ये सब, दीज आर ऑल यू नो, ये सब आई डोंट नो व्हाई गूगल ने सबसे ज्यादा एक्सप्लॉइट शायद न्यूट्रिशन को ही किया होगा, आई थिंक. नहीं मैम, एक्चुअली अकॉर्डिंग टू आयुर्वेदा थोड़ा वो डाइजेशन में हेल्प करता है, इसीलिए शायद बोलते हैं लाइक विद एवरीथिंग, इफ दे आर टेकिंग हॉट वाटर देन वार्म वाटर देन इट विल हेल्प फॉर डाइजेशन एंड लाइक दैट. मेबी आई थिंक मेबी इट डजंट, इट हेल्प्स इन मेल्टिंग द फैट, द एक्स्ट्रा फैट व्हिच यू आर यू नो ईटिंग इन द डाइट. If you take cold water, what happens? It gets solidified. If you take hot water, that will melt down. So that way it is okay. But if you ask me that, you know, nimbu pani, like I told you, India mein sare mote log nimbu pani peete hain. In Ayurveda, nimbu pani and honey has been, you know, really given a very important importance. Problem is what, you know, Ayurveda, hum log kitna follow karte hain? Subah 6 se 7 baje. उसके बाद सारा दिन आयुर्वेदा की हो जाती है, जो होना है. तो इट्स आयुर्वेदा हैज टोल्ड अस मेनी अदर थिंग्स, राइट? रात का खाना टाइम पे मतलब सूर्य उदय के पहले पहले खा लो, एक्सरसाइज योगा करो. अब आप ये सारी चीजों को नहीं करके एक नींबू पानी और हनी को ले लेंगे तो क्या वो हो जाएगा? या आप अगर आयुर्वेदा को फॉलो कर रहे हैं, फुल फ्लेजेड फॉलो करिए. कीटो डाइट को कर रहे हैं, फुल फ्लेजेड फॉलो करिए. बट लिटिल बिट ऑफ आयुर्वेदा, लिटिल बिट ऑफ जंक फूड, लिटिल बिट ऑफ मैकडोनल्ड्स विल नॉट हेल्प, ऑनेस्टली, है ना? तो गर्म पानी पी रहे हैं पर खाना ही गड़बड़ है, टाइमिंग ही गड़बड़ है, तो गर्म पानी क्या कर लेगा? चलो फैट मेल्ट नहीं करने देगा, लेकिन आपकी बॉडी अगर फैट स्टोरिंग मोड पे आ गई, जो एक साइंटिफिक रीजन है, जब उसको टाइमली खाना नहीं मिल रहा, तो फिर गर्म पानी क्या कर लेगा? सो आयुर्वेदा, इफ यू हैव टू फॉलो, यू हैव टू फॉलो ऑल एस्पेक्ट्स ऑफ आयुर्वेदा, आई फील लाइक दैट. फिर फ्रूट्स खाने का टाइम, रात का खाना खाने का टाइम बहुत ही अच्छे से हमारे यू नो पुरानों में लिखा गया है. आप देख लो जितने साधु संत हैं, वो लोग 7 बजे के बाद कार्ब्स नहीं खाते. ये वेस्टर्न डाइट इसको यू नो मॉडिफाई करके बोलती है नो कार्ब्स आफ्टर 7:30 और 7 o'clock. ये हम लोग कब से हमारे आयुर्वेदा में है, कब से हमारे यू नो कल्चर में है कि शाम को संध्या होने के बाद, जेंट्स तो अभी भी करते हैं, नहीं खाना है, तो हम लोग मान रहे हैं क्या? हम लोग खाते हैं रात को 9 बजे 10 बजे, इसीलिए सब कुछ गड़बड़ हो रहा है.
our lifestyle is bad. So Ayurveda is not bad. It is like using one aspect of Ayurveda and leaving behind the others. Tell them to completely follow if they're following anything. Okay, so that is what I feel. Anybody else? हेलो मैम मैम और एक क्वेश्चन है कि अगर कोई एक्सरसाइज कर रहे हैं और लाइक 400 टू 500 एवरेज कुछ कैलोरी बर्न हो रहा है तो सेम डाइट फॉलो करेंगे उसमें कुछ चेंजेस होगा नहीं उसमें तो बिल्कुल चेंज होगा उसमें तो डेफिनेटली चेंज होगा मतलब आइडियल आइडियल जो कैलोरी रिक्वायरमेंट है और कैलोरी बर्न भी हो रहा है 400 टू 500 ये मैं जो आपको जो भी प्लान दिखा रही हूं ये जो मैं प्लान दिखा रही हूँ एक ये जर्नल बेसिस पे 80% लोगों को ये यूजफुल है अब जब एक्सरसाइज कोई बहुत ही एक्टिव लाइफस्टाइल में है मतलब कोई एथलेटिक्स में है या यही 98 कैलोरीज बॉक्सर्स के भी होते हैं है ना तो उनके लिए डाइट नहीं फॉलो होगा उनके लिए अगर अलग कैलोरी रिक्वायरमेंट है वो स्पोर्ट्स न्यूट्रिशन का है ये नॉर्मल जनता की बात कर रही हूँ मैं जो आपके पास लेकिन आजकल बहुत लोग जैसे कार्डियो भी कर रहे हैं वॉकिंग भी कर रहे हैं बहुत कुछ एक्टिविटी साइक्लिंग मतलब जिनको वेट लॉस करना है या थोड़ा हेल्दी लाइफस्टाइल फॉलो करते हैं और उसके साथ डाइट भी फॉलो करना चाहते हैं तो उसके लिए मैं पूछ रही थी क्योंकि बहुत लोग आजकल ऐसे भी करते हैं जिम जाते हैं कार्डियो करते हैं वॉकिंग करते हैं साइक्लिंग ये सब भी करते हैं उसके साथ कैसे डाइट फॉलो किया जाए मतलब उसके साथ कैलकुलेशन कैसे किया जाए हेलो मैम आपकी आवाज नहीं आ रही है मैम की आवाज नहीं आ रही है हेलो यस मैम आवाज नहीं इंटरनेट गॉट हाँ वो वाईफाई का यू नो करंट फाइल से अभी जॉइन किया है तो लाइक आई टोल्ड यू जो कार्डियो कर रहे हैं जो एक्सरसाइज कर रहे हैं है ना उसके लिए भी आप मैक्सिमम 200 कैलोरी ला दो बट डोंट डू दैट मैम आवाज कट रही है हेलो इज इट ओके नाउ हां मैम या नाउ ओके या सो आई वाज टेलिंग यू इवन इफ दे आर डूइंग कार्डियो फॉर 200 यू नो फॉर से हाफ एन आवर और 1 आवर So, you know, maximum you can increase 100 or 200 kilocalories. Still, you have to put them on a negative calorie balance. Negative, okay. आप समझने की कोशिश करिए हम वेट लॉस डाइट की बात कर रहे हैं ना वेट लॉस डाइट इज नेगेटिव एनर्जी बैलेंस पे डाल रहे हैं हम उनको आप ये बोलिए कि आप जैसे मुझे बोल रहे हैं कि कार्डियो करेंगे वो करेंगे क्या नाम है रनिंग करेंगे तो आप ठीक है एक चपाती बढ़ा दो पर अगर आप उसको उसके ही बराबर कैलोरी दे दोगे तो वो नेगेटिव एनर्जी बैलेंस में कब जाएंगे वही पूछ रही थी कुछ न्यूट्रिशन में कुछ प्रॉब्लम होगा क्या अगर या मसल लॉस होगा क्या अगर हम हेलो हेलो यस आई एम एबल टू हियर या मैम अगर 400 500 कैलोरी बर्न कर रहे हैं तो और 1100 हमने डाइट प्लान किया है सो ओनली 100 हम इंक्रीज कर सकते हैं हाँ 100-200 तक भी आप जा सकते हैं और लाइक आई टोल्ड यू प्रोटीन विल बी 1 gram पर केजी बॉडी वेट 0.8 to 1 gram ओके प्रोटीन को ही कंसिस्टेंट नहीं आप 200 बढ़ा दो आप 100 कैलोरी बढ़ा दो 200 बढ़ाओ फिर देखो वेट कम हो रहा है कि नहीं जब वेट कम नहीं होगा डेफिनेटली आपको फिर से काटना पड़ेगा तो इसीलिए फॉलो अप्स होते हैं क्योंकि एक बार में कभी कुछ मैम बोलते हैं वेट लॉस तो होता है बट बहुत टाइम मसल लॉस हो जाता है तो मुझे उसका ये रहता है कि डाइट प्लान सही ढंग से होता है कि नहीं होता है नहीं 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 मसल लॉस तो देखिए मैंने एडिक्वेट प्रोटीन दिया है जो आप डाइट प्लान देख रहे हैं सुबह वो यू नो सुबह शी इज हैविंग बटर मिल्क मिड मॉर्निंग में उसने वो खाया तो उसके साथ सेम डाइट प्लान फॉलो करने से भी कुछ न्यूट्रिशनल इफेक्ट रहेगा क्या बॉडी में अफेक्टेड होगा क्या बॉडी उसके लिए तो देखो ऑनेस्टली स्पीकिंग अगर आप बहुत ही अच्छा रिजिड प्लान यू नो चेकअप करना चाहते हो तो हम लोग पता कैसे करते हैं हमारे पास कोई आता है तो हम सबसे पहले उसको ब्लड टेस्ट करवाने को बोलते हैं आई डोंट सी अ सिंगल पेशेंट विदाउट ब्लड टेस्ट
अभी मैं प्रोटीन ऐसे स्प्राउट दे रही हूं, अभी उसका यूरिक एसिड बढ़ा होगा तो ये सब बंद हो जाएगा. तो कोई भी इंडिया का आप न्यूट्रिशनिस्ट देखो या कोई प्रैक्टिसिंग न्यूट्रिशनिस्ट देखो, वो पहले उनका जर्नल ब्लड टेस्ट करता है. ब्लड टेस्ट करके डाइट बनता है, जैसे कीटो डाइट. कीटो डाइट में भी आपको ब्लड टेस्ट करना है. तो आप जितना प्रोटीन दे रहे हो फिर वो कम हो जाएगा. अगर यूरिक एसिड जनरली लोगों का होता है, यूरिक एसिड बड़ा होता है, किसी का शुगर बड़ा होता है, तो उसमें पूरा पूरा आप होल ग्रेन्स दे दोगे तो विदाउट ब्लड टेस्ट, यू नो, जो आप मुझे पूछ रहे हैं वो ऐसे, मतलब इट्स लाइक इट्स अ वेरी वेग आंसर इफ आई टेल यू नहीं ऐसा नहीं होता, ये ऐसा होता है. आप पहले ब्लड टेस्ट कराते हो फिर आप डाइट देते हो. कहीं भी आप चले जाओ, कोई भी अच्छा, लोग तो डीएनए टेस्ट भी करते हैं आजकल, और फिर आप डाइट देते हो और 6 महीने बाद फिर फॉलोअप या 3 महीने बाद फिर से ब्लड टेस्ट करते हो और डिफरेंस देखते हो. तो मेरे पास जो भी लाइफस्टाइल क्लिनिक में कोई आता है वो ब्लड टेस्ट डॉक्टर ही लिख देते हैं, ब्लड टेस्ट करवा के जाओ. नहीं तो आप समझ लो कि आप अंधा धुन कुछ भी दे रहे हो. अंधा धुन शायद वेट लॉस डाइट चल जाएगा, बाकी कोई डाइट नहीं चलेगा. इवन की पीसीओस का भी लोगों को आपको उनका कैल्शियम, उनका वाइटामिन डी, ये सब चेक करना चाहिए. ऐसे ही यू नो वेट लॉस डाइट पे उनको रखोगे तो जैसे आप कह रहे हो कोई भी न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी हो सकती है. वेट लॉस डाइट इज ऑलवेज ओपन टू न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसीज. दैट्स व्हाई वी डोंट गो लेस देन 1000 किलो कैलोरी, ओके, एंड वी डोंट गो लेस देन 1200 किलो कैलोरी. जनरली इज सेड दैट 1000 किलो कैलोरी टू 1400 किलो कैलोरी इज जनरली एडिक्वेट इन ऑल न्यूट्रिएंट्स इफ इट इज वेल प्रिपेयर्ड एंड वेल बैलेंस्ड. अगर आप हर फूड ग्रुप को ले लेके चल रहे हैं तो जनरली न्यूट्रिशन डेफिशिएंसी 1000 किलो या 1200 किलो में नहीं होगी. इनफैक्ट मैं ही आपको सच बता रही हूँ, मैं 1200 किलो कैलोरी खाती हूँ. कोई ऐसा न्यूट्रिशन डेफिशिएंसी बाय ग्रेस ऑफ गॉड नहीं है, बट मेरे यू नो मेरे HbA1c बहुत अच्छे से इम्प्रूव हो गया बिकॉज मेरा वर्कआउट उतना नहीं है. आई जस्ट डू कपालभाति एंड इवनिंग 40 मिनट्स ऑफ वॉक, सो दैट इज मोर देन एनफ फॉर द कैलोरीज आई टेक. क्योंकि सारा दिन तो बाकी मैं बैठी रहती हूँ ना, और ये जो 40 BMI वाला बंदा होगा ये भी सारा दिन बैठे ही रहेगा. और आप पुश करोगे तो थोड़ा सा सूर्य नमस्कार कर लेगा, ये इवनिंग 40 मिनट्स वॉक कर लेगा. इमेजिन 40 BMI है तो आपको उसके हार्ट रेट से कितना ऊपर जाना है उसके फैट को बर्न करने के लिए. कुछ नहीं होगा ऐसा, कुछ न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी होपफुली नहीं होगा. पर जो थोड़े कॉम्प्लिकेटेड केस है उनका ब्लड टेस्ट करवा लो. मैम इसका मतलब अगर किसी को अर्थराइटिस का प्रॉब्लम हो तो हमें थोड़ा प्रोटीन कम देना चाहिए क्या फिर? हाँ बिल्कुल बिल्कुल. अर्थराइटिस प्रोटीन, अर्थराइटिस का तो सच बोलूं इतना प्रॉब्लम नहीं, इशू नहीं है. यूरिक एसिड का प्रॉब्लम होता है, यूरिक एसिड का प्रॉब्लम होता है क्योंकि मैंने तो देखा है इंडिया में लोग प्रोटीन लेते ही नहीं जितना चाहिए. 1 ग्राम तो बहुत दूर की बात है. आई थिंक अभी मैंने थोड़े दिन पहले एक स्टडी देखा इंडिया में, लोग 30-40 ग्राम से ज्यादा प्रोटीन ही नहीं ले रहे. तो यूरिक एसिड में इट कैन बी अ इशू, बट आर्थराइटिस में ऐसा इशू नहीं है. आर्थराइटिस में इशू कोई नहीं है. फॉलोअप मतलब कितने दिन में वेट कम हो रहा है या नहीं वो समझेगा, कितने दिन में फॉलोअप के लिए बुलाएंगे वो आप यू नो वीकली बुला सकते हो. 15 डेज एंड दैट्स कंप्लीटली योर विश कि आप कितने बार क्लाइंट को बुलाना चाहते हो. फर्क तो वीक में ही दिखना शुरू हो जाता है. You know, weekly weight loss दिखता है, so you can call them after 2 weeks or so and check the weight. Okay. Or you can do it weekly, but starting में you have to wait for 14 days क्योंकि उतने जल्दी तो फर्क दिखेगा नहीं. So then you can call them weekly or you know there are ये मतलब बहुत ही variable चीज है. कुछ लोग मैंने आपको बोला ना आजकल apps हो गए हैं तो पानी भी पियेंगे कि नहीं, वो app में dietitian से पूछ के काम करते हैं. So these apps have made people very, very, what you say, habituated to a diet plan. So totally depends what your client demands. कुछ client झगड़ा करने लगते हैं, उनको हर दिन का diet plan चाहिए. कुछ लोगों के पास time नहीं है, वो एक बार आएंगे. So that depends client to client. You have to speak to them to understand what they want. But follow up आप लेते रहिए. Ma'am बहुत टाइम डाइटिंग में हेयर लॉस होते हैं तो वो क्यों होते हैं? क्योंकि वो कभी भी बैलेंस डाइट नहीं कर रहे हैं जो कर रहे हैं. उनके दैट डाइट इज एब्सोल्युटली डेफिशिएंट इन यू नो अ बैलेंस, इट्स नॉट अ बैलेंस डाइट. सेकेंडली हूएवर व्हिचएवर डाइटिशियन हैज और न्यूट्रिशनिस्ट हैज गिवन द डाइट हैज नेवर चेक देयर ब्लड टेस्ट बिफोर दैट. Okay, so any good practicing person, that is why I was telling ki har cheez ka ek speciality hota hai.
जैसे कुछ लोग मुझे बोलते हैं योगा ये किया, योगा ट्रेनर के पास गए, सब बिगड़ गया और गड़बड़ हो गई. तो वो योगा खराब नहीं है, वो द ट्रेनर की गड़बड़ है. वैसे ही आपके पास आया, आप क्लाइंट को ब्लड टेस्ट के लिए नहीं भेजना चाहते हो, यू आप सोचते हो बस अब आ गया है, आई शुड बी एबल टू टेक मनी फ्रॉम दैट पर्सन. आप कुछ ब्लड टेस्ट नहीं करते हो, अब लो उस पर डाल देते हो. तो वो न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी नहीं होती है, वो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग डेफिशिएंसी होती है जो यू नो आगे जाके आपको दिख रही है. ऐसा नहीं है कि सडनली कोई खाना मतलब 1000 kcal पे डालने पे लोग मर जाएंगे, नहीं होता ऐसे. लेकिन शुरू से ही उनके ब्लड में वो प्रॉब्लम रही होगी और वो कहीं ना कहीं बैलेंस तरीके से वेट लॉस नहीं कर रहे. So that is the issue. I think the whoever has made them weight loss do weight loss has not done it through balance this thing. आप देखिए, आप एक कॉमन बता रही हूँ, सारा प्रोटीन कीटो डाइट पे रख दीजिए. कीटो डाइट में हमेशा मल्टीविटामिन्स ओमेगा ये सब दिए जाते हैं. That's a real rule of keto diet, क्योंकि वो deficient है. ठीक है, 1000 kcal के नीचे जब हम डाइट देते हैं तो हम हमेशा एक मल्टीविटामिन साथ में देते हैं, बिकॉज वो डाइट डेफिशियंट है. एंड उसका प्रोटोकॉल भी यही है कि उसके साथ आपको मल्टीविटामिन देना है. तो कीटो डाइट के साथ बहुत कुछ साथ में दिया जाता है, इसबगोल, उसके बाद मल्टीविटामिन, ये सारी चीजें दिए जाती हैं, क्योंकि वो वही मतलब वो कमी होगी बॉडी में, पर इंसान को वेट भी तो लॉस करना है, तो इसीलिए दिया जाता है वो कीटो डाइट. All right. So, anybody else with any other questions? Please clear today your doubts related to diet planning. Because after that, you will be on your own. आपको खुद अपने क्लाइंट के लिए खुद करना पड़ेगा. मैम, एक रेफरेंस के लिए नॉन वेजिटेरियन डाइट प्लान भी फॉरवर्ड करेंगे आप? हाँ, कर दूंगी मैं आपको. इसी में ना एक अपना जो मैंने बना रखा है वो मैं आपको फॉरवर्ड कर दूंगी. उसमें कुछ नहीं होगा, जैसे आप किसी को 1200 calorie में 1 piece ऑफ फिश दे सकते हो इन लंच, बट दैट शुड बी ग्रिल नॉट फ्राइड. यू कैन गिव गो टिल 75 gram ऑफ चिकन इन लंच. सो वो मैं कर दूंगी आपको. दैट्स नो, इसी में मैं कैलकुलेशन आगे लगा दूंगी सो दैट यू अंडरस्टैंड बेटर. मैम, आई हैव टू क्लाइंट्स, दे हैव जॉइंड मी बिकॉज थोड़ा एक वेट लॉस भी करना है एंड दे वांट टू कंसीव. तो एनीथिंग लाइक दैट जो उनके डाइट में हेल्प कर सकता है फॉर कंसेप्शन आल्सो. इज देयर एनी इशू विद कंसीविंग? हैव दे ट्राइड और इट्स जस्ट लाइक दैट दे वांट टू कंसीव? फॉर द फर्स्ट वन शी, दिस इज गोइंग टू बी हर फर्स्ट चाइल्ड, सो शी हैज नॉट कंसीव फ्रॉम द पास्ट 3 years. The other one, she is a little on the heavier side and she has one child. So doctor has told for weight loss. Yes, now because of the weight loss, I think she's not conceiving for the second time. So again, you know, in this case, when they want to conceive, you must check their blood sugar levels. In fact, all blood parameters. If there is little bit of, you know, sugar ka here by a folic acid ka, there will be a problem. There will be a problem in conceiving. Any foods which are very, very rich in folic acid, one is egg, right? Green leafy vegetables. And all green leafy vegetables, okay. Yes, yes. All green leafy vegetables are good source of folic acid. Okay. So, that is the thing. So, she needs to check her basic parameters before, now to they tell, before anybody is planning to conceive. Kyunki log conceive itne age mein kar rahe hain ki kuch na kuch parameters gadbadi hota hai. Yeah, they all 30 plus 32 past now. So they must get themselves checked. In fact, nowadays it is said that they should even while planning a pregnancy, they should speak to you know, a gynecologist, because people have a lot of issues which they come to know later. Yes. So maybe by the 3rd month after conceiving, they understand ki you know, sugar zyada hai. So always better that they know their blood parameters. And अभी का टाइम देखिए, आई एम टेलिंग यू बिकॉज आई एम सीइंग पीपल एट द एज ऑफ 30 यू नो बीइंग डायबिटिक एंड फैटी लिवर. तो एनीथिंग इज पॉसिबल, तो इट्स बेटर दे चेक देयर ब्लड पैरामीटर्स. आई मीन इन प्रेगनेंसी दैट इज अ क्लाइंट ऑफ माइन, तो हर शी नेवर हैड एनी प्रॉब्लम ऑफ ब्लड प्रेशर, बट फ्रॉम द सेकंड मंथ नाउ हर बीपी इज गोइंग लिटिल हाई. तो हाउ, व्हाट काइंड ऑफ डाइट? टोटली सॉल्ट क्लोज्ड फॉर हर, लाइक नो सॉल्ट एट ऑल, और लाइक No. Salt has to be given. Okay, salt has to be given. Because if there is no salt, it will be very harmful. It will, she will, you know, totally go into this thing. Low sodium gir jayegi bhi hosh ho ke.
So there has, I think in that case, the gynecologist always writes, you know, how much, didn't her gynecologist tell her? No, I don't think she comes to me for prenatal yoga and now she's asking for diet changes and all because she did the Doppler test and also they said that she's in the high risk of high pressure. High risk of pressure. Mm-hmm. So, you know, then you have to check your, this is known as pregnancy related preeclampsia and eclampsia. Yes, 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 preeclampsia. And it is, this is totally different branch because this is being dealt with like you have and you know antenatal and postnatal yoga. This is done by you know such dietitians who are totally into you know this kind of field. So generally gynecologists always have an associated dietitian jinko wo likh dete hain ki kitna jaise nephrologist would always write fluid and salt wahi hum log ko dena padta hai unless and until they believe us they don't you know अपने पेशेंट को हमारे ऊपर नहीं छोड़ते हैं unless and until we are working with the hospital. Similarly, ये लेडी भी you know, she will recommend something. I don't know why she has not recommended. She must ask for that. मुझे तो इसका लेवल ही नहीं पता कि आपको you know सॉल्व कुछ बता पाऊँ. I don't have any idea. Otherwise, I would have helped you. But really don't know क्या जा रहा है क्या जा रहा है. Based on that, उसका you know decrease in salt hoga. Generally, just to that extent, tell her to at least maintain in 5 gram salt. Like I told you, for the normal population, people go much beyond that. Okay, ma'am, I've told her for soups and salads and all, no salt at all. And in her food, she can put little salt, like pinches of salt and all. Like, but in things which she can have without salt, I've told her not to use salt. Like salt at table, like I told you. Yes, yes. No salt at table. Okay. मैडम मुझे एक बात पूछनी थी कोई भी डाइट शुरू करने से पहले हम लोग को इट्स एडवाइजेबल कि ब्लड टेस्ट करवा लेना चाहिए सो दैट अकॉर्डिंगली यू कैन प्लान तो वो ब्लड टेस्ट में क्या क्या पर्टिकुलरली देखना है वो पहले से बोलना पड़ता है क्या और पड़ता है तो फिर क्या क्या चीज करवा लेना चाहिए ब्लड टेस्ट सिंपल ब्लड टेस्ट बोलने से हो जाएगा या फिर उसमें ये चाहिए नहीं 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 वो तो बहुत डिटेल ब्लड टेस्ट होता है राइट फ्रॉम यू नो आपका सारा हेड टू टो सारा टेस्ट आता है उसमें लिपिड भी आता है रीनल भी आता है बहुत कुछ आता है उसमें और तो ब्लड टेस्ट बोलने से हो जाएगा ना हाँ थायराइड नहीं आपको वो शायद पूछेंगे कि क्या है तो मतलब अगर वो पेशेंट है तो वो तो उनके पास ऐसे ही रिपोर्ट्स होते हैं तो उसमें थायराइड भी आता है उसमें आपका आरएफटी भी आता है एलएफटी भी आता है बहुत कुछ आता है उसमें बेस्ड ऑन दैट वी प्लान अ डाइट बट एक नॉर्मल वेट लॉस डाइट में यू नो टू इन द बिगिनिंग आपको इतना करने की जरूरत नहीं है वेट लॉस डाइट में इतना करने की जरूरत नहीं है आप 1200 कैलोरी पे बिना टेंशन के डालो कोई प्रॉब्लम नहीं है ज्यादा से ज्यादा क्या है कि वो एक मल्टीविटामिन खा लेंगे 1200 1100 कैलोरी में कोई डेफिशिएंट नहीं होता है I don't know why are you all worried. With a balanced diet, I don't think that will be a problem. I don't think that should be a problem. Thank you. Okay. That's all. Anybody else? Hello. मैम मुझे पूछना था कि जैसे फैट का जैसे हमारा जैसे जो प्रोपोर्शन होता है वो कम होता है तो नॉर्मली हम खाने में तेल डालते हैं रोटी पे जो घी लगाते हैं उसमें हो जाता है तो हम अगर ड्राई फ्रूट्स दे तो वो नहीं देने चाहिए क्योंकि ड्राई फ्रूट्स में भी फैट का जैसे कंटेंट रहता है तो नहीं नहीं ड्राई फ्रूट्स कौन सा हेयर साइड ऑफ फैट बट बादाम है बहुत गुड यू नो एसेंशियल फैटी एसिड्स है इनफैक्ट मैं तो बोलूंगी कि ये रोटी पे घी और ये सब ऊपर से दाल में यू नो दैट्स नॉट इम्पोर्टेंट बट दीज विल गिव यू लॉट ऑफ अदर बेनिफिट सो आई डोंट थिंक यू शुड रेस्ट्रिक्ट ड्राई फ्रूट्स फॉर दैट एंड मैम किसी का कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ हो तो हाँ जी
किसी का अगर कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ है तो हम डाइट में क्या मेजर चेंज करेंगे? कुछ मेजर चेंज नहीं है, इट हैज टू बी अ बैलेंस डाइट ना. जैसे मैं आपको जो भी वेट लॉस डाइट है वो मोस्टली सब केस में चलेगा, वो डायबिटीज में भी चलेगा, वो क्योंकि उसमें भी हम लोगों ने फाइबर ज्यादा किया, उसमें भी हमने फैट कम कर रखा है, वही चलेगा. देयर इज नथिंग डिफरेंट. जो हाइपरटेंशन का डैश डाइट मैंने दिया है, आप अगर ध्यान से पढ़े, वो कोलेस्ट्रॉल वाला भी है, तो नथिंग यू नो नथिंग डिफरेंट फ्रॉम दैट. और जो भी मुझे प्रेगनेंसी के बारे में पूछ रहा था, वन थिंग आई मस्ट टेल यू दैट प्रेगनेंसी का जो बीपी है उसका सॉल्ट के साथ ज्यादा रिलेशन नहीं है. तो पूरा पूरा आप जैसे सॉल्ट यू नो रेस्ट्रिक्ट करने से आपको लग रहा है कि बीपी में कोई फायदा होगा, नॉट मच. ओके, सो प्रेगनेंसी रिलेटेड यू नो दिस हाइपरटेंशन विच इज नोन एज एक्लेम्शिया प्रीक्लेम्शिया, दिस इज अ फिजियोलॉजिकल इशू रेदर देन like hypertension or a sodium issue. Okay. Maybe because her nature is also very high. मैं बोल रही हूँ, that's why I'm telling her she must ask her gynecologist because this is whatever hypertension you are telling, this is pregnancy induced hypertension. Yes, so there is a difference between both. This is pregnancy induced hypertension. Okay. And अगर इसमें आप बहुत कम 4 ग्राम या ऐसे salt में रखोगे तो हाइपरटेंशन पे कोई ज्यादा फायदा नहीं करेगा. इट्स अ फिजियोलॉजिकल यू नो प्रॉब्लम, इट्स अ फिजियोलॉजिकल प्रॉब्लम. सो आई हैव मैनेज्ड हर विद अ लॉट ऑफ प्राणायाम नाउ, वेरी काइंड ऑफ लॉट्स ऑफ नॉस्ट्रल ब्रीदिंग्स एंड ऑल व्हिच इज यू टू रिड्यूस द प्रेशर एंड ऑल, एंड वेरी लाइट एक्सरसाइजेस आई मेक हर डू. आई मीन फॉर मी आई हैव डन दैट, आई डोंट रेस्ट लाइक व्हाट. या आई मीन आई थिंक that's mainly a gynecological issue and she needs to check with a dietitian, a doctor. You can just give her exercises which are good for calming down. So add some, meditation to what she's doing. But then she has to be totally under, check of a gynecologist. A gynecologist and a clinical dietitian, right? You mean to say? Yes. Because these dietitians, see, now even dietitians also have, specializations. I don't deal cases with pregnancy and all. I am totally into renal diabetes, PCOS, all these kind of conditions. Then there are renal dietitians. Then there are, dietitians who are only working for antenatal and postnatal and all these. Okay. So that's the difference. इसमें भी specialization है actually. अब इसमें भी बहुत specialization है. क्योंकि gestational diabetes होता है, eclampsia preeclampsia होता है, pregnancy has so many, folic acid deficiency होता है. So these are the things. Okay. Because this is a very crucial thing, ma'am. Because I had one more patient. So she was also with me before conception. So she conceived under me. And this, because of pressure, the moment she started her 8th month, just the end of the 8th month, we had to take the baby by cesarean. So cesarean uska karna hi pada tha and we had to remove the child, क्योंकि gestational वालों को भी और ये hypertension वालों को भी 8 month के बाद due to hormonal reflux, like I told you, physiological issue है. Hormones के thrust के लिए बहुत मुश्किल हो जाता है इनका pregnancy. That becomes very difficult. In that case, whoever is telling me, I really don't know the name because maine ye khol rakha hai. I would suggest you read a good book if you want to learn on this. Read a good book on pregnancy-induced hypertension and diet. So you can find it online also, and you will get a complete knowledge about this because this itself is a field. इसका अगर मैं आपको क्लास लेने बैठूं तो मुझे फिर 2 क्लास में आपको समझाना पड़ेगा कि एक्चुअली होता क्या है, व्हाट हैपेंस इन दिस. ओके, एंड क्यों नमक कम करने से कोई फर्क नहीं पड़ता है. सो दिस इटसेल्फ इज अ टाइम टेकिंग प्रोसेस. सो इफ यू वांट टू स्पेसिफिकली स्पेशलाइज इन दिस एंटीनेटल एंड पोस्टनेटल में अगर आप स्पेशलाइज करते हो, यू मस्ट रीड अ बुक और यू नो मे बी वी हैव टू प्लान अ स्पेसिफिक क्लास फॉर इट. This is a journal class because वो इतना in depth सारे student interested होंगे कि नहीं, that also we have to see. Because उसमें आपको physiology ज़्यादा समझानी पड़ेगी.
So any food which can help them to balance these hormones, we can focus on those foods which will help them to balance hormones so that... Yes, there are. Basically, it should be a diet which is good in electrolytes. Give them, again, you know, the same thing, jo sabke liye achha hai, wo inke liye bhi achha hai. Lot of, you know, fruits, lot of green leafy vegetables should be given, generally. Green leafy in the sense, lot of vegetables. It's not that specifically green leafy. Agar bahut zyada BP ja raha hai, to we have to restrict spinach and all. But again, a fruit diet, lot of fruits, lot of balancing basically. You know, main ye nahi keh sakti ki sirf hari pattedar sabji do, usse hypertension ho jayega. Main sirf ye nahi kahungi ki fruits do, usse sugar ho jayega. So again, it will be a requirement of a balanced diet. There is no special diet for anything. Okay. Because when I tell diabetics also, no, they are like, अरे ये तो normal खाना है, तो normal ही तो आप लोगों को खाना है ना, अब अगर मैं आपको एक चीज पे खाने को बोलूँ तो कैसे चलेगा? So it's a balanced diet which helps, है ना? आप खुद ही सोचो, मैं fruit ज़्यादा करूँगी, वो BP है, already sugar हो जाएगा. Just giving you an example. अगर मैं अच्छा वो नहीं करती, अगर मैं fruit ज़्यादा दूँगी तो sugar हो जाएगा, okay. अगर मैंने green leafy ज़्यादा दे दी सोच के कि folic acid को बढ़ाना है, तो BP वो sodium high होते BP हो जाएगा. नॉनवेज बहुत ज्यादा देना लगूंगी तो दैट इज हाई इन सोडियम तो बीपी पड़ जाएगा इसीलिए सब कुछ थोड़ा थोड़ा दे दैट्स द यू नो बेस्ट वे ऑफ डूइंग थिंग्स गिव अ बैलेंस्ड डाइट विद व्हाटएवर सॉल्ट हैज बीन प्रिस्क्राइब्ड टू हर बट मैम पालक तो खा सकती है ना वो क्योंकि मैंने उसको पालक दिया हुआ है डाइट हां हां बिल्कुल खा सकती है बिल्कुल आई टोल्ड यू नो देयर इज नो ऑनेस्टली स्पीकिंग देयर इज नो नीड टू गो फॉर सॉल्ट रिस्ट्रिक्शन डाइट इन दिस प्रीनेटल केयर Okay, sure. देखो एक लो सोडियम सॉल्ट यू नो हाइपरटेंशन को कर सकती है बट नॉन प्रेग्नेंट में प्रेग्नेंट लेडीज में बहुत ज्यादा सॉल्ट कम करने से कोई बेनिफिट नहीं देखा गया रिसर्च स्टडीज में यही हम लोगों ने आज तक पढ़ा था तो बहुत अगर आप सॉल्ट रिस्ट्रिक्ट करते हो सोचोगे कि उसका बीपी कम हो जाएगा नहीं होगा क्योंकि वो एक फिजियोलॉजिकल हॉर्मोनल रीजन के लिए हो रहा है और सिर्फ प्रेगनेंसी में ही हो रहा है ठीक है तो आप पालक वालक सब बंद नहीं करोगे आप नॉर्मल दैट्स व्हाट आई सेड बैलेंस डाइट गुड डाइट दोगे बस इतना देख लो कि वो नॉर्मल नमक खा रही है बट शी इज नॉट हैविंग नमकीन शी इज नॉट हैविंग पानी पूरी यू नो जो मन करता है यू नो चेक ऑन द पिकल्स शी इज हैविंग सो यू हैव टू चेक लाइक दैट रादर देन स्टॉपिंग इट फ्रॉम यू नो डाइट व्हिच इज वेरी इंपॉर्टेंट ओके मैम थैंक यू सो मच हेलो हेलो जस्ट चेक ऑन द एक्स्ट्रा सॉल्ट सोर्सेस यस मैम मेरी एक स्टूडेंट है एक्चुअली जब कैलोरी कैलकुलेशन पता नहीं था तो ऐसे ही उनसे बात होती थी कि आप शुगर कट डाउन करो उनका एक्चुअली HbA1c अबो 10 आता है तो वो एक्चुअली वॉकिंग भी करते थे आधा घंटा एंड मेरे साथ योगा भी करते थे एंड बोलते थे मैं मल्टीग्रेन लेती हूँ प्रोटीन लेती हूँ स्टिल बोलते थे कि मेरा मतलब HbA1c 10 के नीचे नहीं जाता है तो इसी लाइंग और मतलब झूठ तो नहीं बोल सकते क्योंकि एक घंटा मेरे साथ योगा करते हैं ना हाफ एन आवर नहीं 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 उनका ना उनका फिर स्पेसिफिकली ना उनका इंसुलिन ही कम हो गया बॉडी में और उनको सही मेडिसिकेशंस नहीं मिल रही है आप कितना भी आप योगा करवा लो जब इंसुलिन ही कम है तो वो क्या करेगा बिल्कुल बिना खाने के तो नहीं रख पाएंगे तो जब ऐसी कंडीशन आती है हर मेडिकेशन नीड्स टू बी ऑल्टर्ड इसमें आप कितना भी योगा ज्यादा कराओगे तो वो हाइपोग्लाइसिमिया हो जाएगा उनको So she needs okay. to check a good endocrinologist in that case. Okay, उनका डाइट भी प्रॉपर था क्योंकि वो पनीर खाते थे हाँ होता है ऐसा क्यों नहीं होता है हाँ होता है माय फादर केम ऑन इंसुलिन ही वो तो मुझसे भी शायद सोच समझ के खाते होंगे बट यू नो इट्स नॉट अबाउट डाइट बहुत इश्यूज होते हैं किसी की लाइफ में स्ट्रेस बहुत ज्यादा होता है सिर्फ डाइट के लिए नहीं तो इसका मतलब एज में उनका इंसुलिन कम हो गया है और मेडिकेशन ठीक नहीं तो आप उनको मेडिकेशन चेंज करना होगा नहीं तो वो 10 ही रहेगा इनफैक्ट 11 जाके इंसुलिन लग जाएगा 11-12 जाके सो अभी अगर वो सोच रहे हैं कि वो लाइफस्टाइल चेंज करके यू नो ही विल गेट अ हेल्प आई डोंट थिंक सो वो तब करना चाहिए जब स्टार्ट हुआ था और अगर नहीं मैच अप कर पा रहा है इसका मतलब बॉडी में हार्मोन ही कम हो गई है तो फिर उनको मेडिकेशन चेंज करना होगा ऐसा होता है ऐसा बहुत होता है ऐसी बात नहीं है कि नहीं होता हम लोग तो CGMS भी करते हैं लोगों के बॉडी में मशीन लगा के भी देखा है कि नहीं सच में इंसुलिन फ्लक्चुएट हो रहा है मतलब शुगर और वो झूठ नहीं बोल रहे डाइट वो मेंटेन कर रहे हैं तो कई लोगों को होता है दैट्स यू नो दैट्स अ बॉडी इज इशू आप ज्यादा कुछ नहीं कर सकते फिर आपको डोज बढ़ाना होगा
मैडम मुझे एक बात पूछनी थी रिलेटिंग टू स्ट्रेस, वो कैसे पता चलेगा कि उसके कोई पैरामीटर्स होता है क्या कि इस किसी इंसान को स्ट्रेस है नहीं है? होते हैं, लाइक आई टोल्ड यू, जिनका कल आपको पढ़ाया था आपको खुद बोलना चाहिए, मैंने आपको स्लाइड दिया था लास्ट क्लास में, गो बैक टू द स्लाइड, और मैंने आपको कुछ हॉर्मोन्स बताए थे जो पैरामीटर्स थे, सो आई विल नॉट टेल यू द आंसर. ओके यस, सो चेक दैट, बट जनरली पीपल डोंट डू बिकॉज आप बात करके ही समझ जाते हो, कि yes, there are issues and they have stress. क्योंकि चेक करके भी क्या करोगे, वो फिर बोलेगा मुझसे इतना महंगा टेस्ट क्यों करवाया, है ना, तो वो बोलेगा ये वाला टेस्ट आपको जरूरी नहीं है डाइट प्लान करने के लिए, क्योंकि फिर ये सब तब होता है जब यू नो गायनोकोलॉजिकल इश्यूज होते हैं और वो सब तब करवाए जाते हैं टेस्ट. नॉर्मल में सबको स्ट्रेस है, किसी का बहुत ज्यादा है तब भी नहीं करवाना, क्योंकि इससे आप डाइट में ज्यादा फर्क नहीं कर पाओगे, वेट लॉस डाइट ही दोगे. So you will give the weight loss diet even if you know that there is stress, you can't do much. नहीं diet के लिए नहीं सोच के, but lifestyle change करने के लिए या फिर conscious रहने के लिए वो जानना जरूरी है मुझे लगता है. नहीं वो तो देखिए हम honestly वो उतना तो नहीं करते क्योंकि Indian patients are very finicky for spending, है ना, तो वो खुद ही I think वो खुद ही आपको थोड़े देर में बोल देंगे कि हाँ मेरे साथ ऐसा है वैसा है, और बात करके आई थिंक वो तो बात करके निकल जाएगा. आई डोंट थिंक यू शुड इन्वेस्ट मनी ऑन दैट. ओके सो डोंट इन्वेस्ट देयर मनी ऑन दैट, अदरवाइज वो आपके पास नहीं आएंगे. जो बहुत जरूरी है वो करवाइए. नो आई वाज थिंकिंग अबाउट पर्सनल. हां नहीं मैं पर्सनल के लिए पूछ रही थी कि पर्सनली या फिर फैमिली. आई मीन देयर आर यू नो ये सब बिल्कुल होता है. देयर आर वेरी हाई प्रोफाइल क्लाइंट्स हु आर रेडी टू पे एवरीथिंग एंड नो. For them, you can always get hormonal profile done, है ना? But for others, नहीं करेंगे वो लोग इतना पैसा खर्च या नहीं कर पाएंगे. So for them, give a normal weight loss diet. क्योंकि जो भी आप कर लोगे, diet तो यही रहेगा ना weight loss वाला. आप जान जाओगे कि stress है, पर weight तो loss करवाना ही है anyhow. तो diet तो यही रहेगा. ज्यादा से ज्यादा आप अपने आसना चेंज कर दोगे या you know ध्यान ज्यादा करवा दोगे, इससे ज्यादा क्या करोगे? Then you have to send them to a counselor who knows how to deal that stress condition. Because you being a yoga trainer cannot do everything on that part. फिर आपको फिर MSc psychology करनी पड़ेगी to understand कि इन cases को deal कैसे कर, है ना? तो I think चलेगा तो ये diet और ये asanas भी same ही रहेंगे. Okay? मैम एक छोटा सा क्वेश्चन था, बीपी एंड चाय का कुछ रिलेशन है क्या? बीपी और चाय का है पर ज्यादा कॉफी का है. आई थिंक नॉट मच. ये देख लीजिए कि वो दिन में कितने बार पी रहे हैं. एक दो बार चाय पी से नो देन दे हैव आई मीन यू शुड गिव देम द प्रिविलेज ऑफ हैविंग टी एट लीस्ट टू टाइम्स. नो प्रॉब्लम. कॉफी कैन बी अ प्रॉब्लम. Coffee can be a problem. Okay. Nobody else? So I think most of your, issues are solved now. Okay. So like I was telling you, आप में से कोई पूछ रहा था कि कितना हफ्ता, तो आप 500 कैलोरी अगर डेफिसिट पे रख रहे हैं यानी नेगेटिव एनर्जी बैलेंस में, तो दे विल लूज nearly 1 pounds of fat loss in 1 week. Yani 0.5 kg tak unka fat loss 0.5 se 1 kg tak ek hafte mein ho jayega agar aap unko low calorie diet pe rakh rahe hain. Lekin ye bhi ek main hint de dun ki aap jo soch rahe ho this 500 calorie can be 2 Subway cookies, sir 2 bakery ke biscuit jo high acche biscuits hote hain usse ye unko chadh jayega. So you need to be very careful while checking. और यही 500 कैलोरीज जब आप वर्कआउट करोगे तो यू हैव टू वर्क फॉर 1 hour and 30 minutes. सो इमेजिन इट इज 1.5 घंटा का वर्कआउट एवरी डे, देन यू विल बर्न दोस 500 किलो कैलोरीज. सो दिस इज हाउ कितना इजीली हमारी बॉडी में कैलोरीज चढ़ता है और कितना डिफिकल्ट हो जाता है उसको बर्न करना. दैट इज व्हाट आई वांटेड टू शो. ओके
another thing I wanted to show you. देखिए क्या डिफरेंस है. जैसे कॉफी पीते हैं हम लोग, क्या किसी को पूछते हैं कौन सा टाइप का? बट ये देखिए 20 years back this is the coffee people used to have. ज्यादा से ज्यादा इसमें थोड़ा मिल्क मिला लेंगे, ठीक है ना, कॉफी विद होल मिल्क एंड शुगर. आजकल ये चल रहा है. तो मैडम मेरा वीडियो नहीं आ रहा, स्क्रीन में शो हो रहा है. अच्छा स्क्रीन नहीं आ रहा, जस्ट अ सेकंड. जस्ट हाँ, सो दिस इज व्हाट आई एम टेलिंग यू कि आप लोग जो बोल रहे हैं ना कि सिर्फ कॉफी, दिस इज द डिफरेंस. यू कैन सी 20 इयर्स अगो. आर यू एबल टू सी द स्क्रीन नाउ? यस मैम. सो 20 इयर्स अगो यू सी द नॉर्मल कॉफी विद स्किम मिल्क और होल मिल्क विल गिव यू हाउ मच? मैक्सिमम 45 किलो कैलोरीज. बट दिस इज ऑल्सो कॉफी बट इट इज मेड अप ऑफ होल मिल्क एंड यू नो मोका सिरप, सो इट गिव्स यू 350 कैलोरीज. तो आजकल चीजें ऐसे चेंज हो गई हैं, इसलिए वजन भी ऐसे ही चेंज हो गया. आवर ईटिंग पैटर्न है डिफर्ड. और इसी कॉफी को बर्न करने के लिए यू नो यू हैव टू वर्क हाउ मच, यू नो, बिकॉज आई वाज टेलिंग यू कैलोरीज इन एंड कैलोरी आउट. सो यू हैव टू वर्क फॉर 1 hour and 20 minutes, ओके, टू अप्रोक्सीमेटली यूज ऑफ दिस कॉफी. तब भी पूरे कैलोरीज नहीं होंगे, वो 350 था उसमें. ये देखिए, दिस इज वॉट द यंग जनरेशन डजंट डू. वो ये पी तो लेंगे पर 1.5 घंटे वॉक नहीं कर पाएंगे. एंड दैट इज वाई वी आर हैविंग ऑल दीज, यू नो. सो वेन एवर यू आर आस्किंग देम, आस्क देम द यू नो कौन सा स्पेसिफिक क्या ले रहे हैं वो. अभी ये देखिए आजकल कितना पोर्शन साइज बढ़ गया है. पैसे को ज्यादा करने के लिए पोर्शन साइज को भी ज्यादा किया जाता है. दैट्स द डिफरेंस. आप सोचो, आप 500 कैलोरी ले लेते हो एक मफिन में. आपको खुद पता है कि लेते हैं इतना हम लोग. सो आवर किड्स वाय दे आर बिकमिंग, दिस इज द रीजन. ओके, सो दिस इज द रीजन. सो दिस विल गिव यू नियरली 290-300 किलो कैलोरी. और इसको आउट करने के लिए इमेजिन जस्ट एग्जांपल दैट यू हैव टू वैक्यूम योर होम फॉर यू नो मे बी सी कितने देर के लिए, 1 hour 30 minutes टू बर्न दैट 290 कैलोरी. तो आप जो सोच रहे हैं कि कैलोरी डेफिसिट हो जाएगा, नहीं होएगा. आप उससे पूरे दिन में ज्यादा से ज्यादा 2 घंटा एक्सरसाइज करवा लोगे, इससे ज्यादा करवा पाओगे? टेल मी. सुबह 1 घंटा, बीएमआई 40 है, सुबह 1 घंटा करवा लोगे, शाम को 1 घंटा करवा लोगे, तो कितना कैलोरी बर्न हो गया? 300, 320, इससे ज्यादा क्या होगा? बहुत ज्यादा लेंगे, 350 बर्न करवा लेंगे आप उनको. तो फिर सिंपल ये नहीं होगा कि वो पुराने स्टाइल वाले कॉफी को लिया जाए? बिल्कुल, हम लोग आजकल पुराना कर कहाँ रहे हैं? हमारे बच्चे बर्गर छोड़ कहाँ रहे हैं? हम लोग मफिन्स कहाँ छोड़ रहे हैं? हमारे पोर्शन साइजेस कहाँ चले गए हैं? लाइफस्टाइल ही चेंज हो गया है ना, इसीलिए तो ये सारी प्रॉब्लम है. आज से पहले कभी लड़कियों को सुना था आपने इतनी यंग एज में पीसीओएस होगा, या किसी को कंसीव करने में प्रॉब्लम हो रही है? 20 साल पहले वो मतलब 100 में से 1 होते होंगे. आजकल दिस इज अ रेगुलर स्टोरी. Because we are consuming lot more than we think. Processed food का issue पता है क्या है? वो लगता बहुत कम है और वो calorie में बहुत high होता है. आप एक केला खाओ, आपका बिल्कुल पेट भर जाएगा. एक केला खा के मतलब नहीं, आप नहीं हो पा रहा. You cannot eat the second one. But आप केले का chips खा लो, आप खाते ही जाओगे, खाते ही जाओगे, खाते ही जाओगे. Because those are calorie dense. That's the difference. तो हम लोग जो भी खाते हैं, जो ready to eat होते हैं, those are very dense in calorie. हमको नहीं समझ में आता, पेट भी नहीं भरता है, सिर्फ मुंह भरता है. एंड यू ईट 300 कैलोरीज और वो बर्न नहीं. मैम ब्लैक कॉफी दे सकते हैं? सी कॉफी पे ना बहुत कॉन्ट्रडिक्शन है, क्योंकि स्टडी फॉरेन से आ रही है. दैट आल्सो टोल्ड यू. तो मेरे ख्याल से तो जो कॉफी नहीं पीता है उसको कॉफी मत दो. बट अगर कोई इशू हो रहा है, वेट तो नहीं बढ़ेगा, बट बीपी शिपी का इशू हो रहा है तो आप कम कर दीजिए.
बट जिसने कभी कॉफी नहीं पी हो उसको वेट लॉस के लिए कॉफी देना ठीक नहीं, चाहे वो ग्रीन कॉफी बीन्स हो, जैसे आजकल बहुत ऐड आ रहा है. आपके कोई क्लाइंट को दिया आपने कभी ग्रीन कॉफी बीन्स? तो कह रहे हैं कि बहुत ड्रास्टिकली वेट लॉस करेगा. तो उसके देखिए मैम, मैंने शायद वो अफ्रीका का कहीं का है. हाँ मेरे क्लाइंट ले रहे थे, कुछ नहीं हुआ. आप ग्रीन कॉफी अफ्रीका की लोगे और उसके बाद रात को यू नो सुबह ब्रेकफास्ट में आलू का पराठा खाओगे, तो आई डोंट नो हाउ डज इट हेल्प, है ना. आई टोल्ड द सेम थिंग टू हिम आल्सो, जस्ट बिकॉज यू आर हैविंग ग्रीन कॉफी आप सोचते हो अरे वाह मेरा मेटाबॉलिज्म बढ़ गया, मेरा जो मन आएगा मैं खाऊंगा बर्न हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं. ऐसा सिर्फ एक्सरसाइज ही हो पाता. मैम हेलो, मैम मेरा लड़का है उसका एक्चुअली मैंने बीएमआई कैलकुलेट किया था तो वो कुछ 11-12 था, मतलब बहुत ही लो था, और उस हिसाब से मतलब उसको मैं न्यूट्रिशन पूरा देती हूँ, मतलब हर 2-2 घंटे में कुछ खिलाती हूँ, पर मैम उसका वेट ही गेन नहीं होता. मैंने उसका कैलोरी काउंट कैलकुलेशन भी किया, जैसे क्या करूँ कि उसका वेट गेन हो जाए, वो बहुत ज्यादा स्लिम है. एज कितना है? एज उसकी 4.5 ईयर एंड ही ईट एवरीथिंग एक्चुअली, सैलेड एवरीथिंग ही ईट. उसके बाद फिर आप परेशान हो जाओगे. यू नो ये भी एक यू नो थ्योरी है कि दिस हैपेंड विद माई डॉटर ऑल्सो. काफी बच्चे यू नो इस एज को ऊपर जाने के बाद फिर वेट गेन कर लेते हैं. तो प्लीज डोंट वरी फॉर हिम टू गेन वेट, वेट टिल ही इज 5 5 प्लस. नो एक्चुअली उसको कोई भी देखता है ऐसे बोलता कोई बीमारी तो नहीं, उसको मैल न्यूट्रिशन है. हां तो अभी मैं आपको अपनी डॉटर का फोटो दिखाऊं, शी हैड सेम इश्यूज एंड आई डिड नॉट लिसन एंड देन शी बिकेम ओवरवेट. सो दिस इज ओबेसिटी रिबाउंड. तो उसको 5.5 साल का होने दीजिए, 6 साल का होने दीजिए, फिर अगर नहीं होता देन यू वरी अबाउट इट, दिस इज नॉट द टाइम. ठीक है, क्योंकि अभी उनका हार्मोनल चेंज होगा और फिर वो जब वेट बढ़ेगा तो फिर दैट माइट क्रिएट एन इशू. तो अभी जैसा नॉर्मल चल रहा है आप चलने दो, उसको 5.5 साल का होने दो, फिर आप उसके ऊपर कुछ डाइट अप्लाई करो, अभी तो बिल्कुल जरूरत नहीं. इससे बच्चे बहुत बुरा हो जाते हैं. बहुत अच्छे से पढ़ा रही है. और मैम मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप हमारे एडवांस कोर्स के फूड एंड न्यूट्रिशन का एडवांस कोर्स के लिए भी आप अवेलेबल रहें. ये हमारे लिए बड़ा फ्रूटफुल रहेगा. हाँ हाँ बिल्कुल, है ना. और ये लोग बिल्कुल आई थिंक जैसे मैं ये लोग जैसे इंटरेस्टेड है ना, तो आई थिंक आप लोग वैसा कुछ प्लान अप कर सकते हैं स्पेसिफिक फॉर स्पेसिफिक. हाँ एक्चुअली कोर्स बहुत लेंथी है ये भी, फूड एंड न्यूट्रिशन में भी बहुत काफी. हाँ. क्योंकि बच्चों के लिए अलग होता है, सीनियर सिटीजन के लिए अलग होगा, मिडिल एज में अलग. एक्चुअली कैटेगरी वाइज काफी डिवाइड हो जाता है, बहुत लेंथी कोर्स हो जाता है. तो देखिए हम लोग जैसे हम लोग प्लान कर रहे हैं कि इसके लिए एडवांस लेवल भी हम लोग तैयार करें. हाँ दैट विल बी बेटर सर. या बहुत अच्छा रहेगा. जैसे कुछ लोग एंटीनेटल पोस्टनेटल कर रहे हैं तो वो इसी पे स्पेसिफिक पढ़े, क्योंकि फिर वो रीनल का उतना जान के क्या करेंगे. जो उस लाइन पे जाना चाहते हैं हॉस्पिटल बेस पे वो उस लाइन पे जाए. जो वेट लॉस पे जो वेट लॉस पे मतलब कंसेंट्रेट करना चाहते हैं वो वेट लॉस पे करें. जैसे मैंने भी अपना यू नो एक दायरा कर लिया है, क्योंकि सब कुछ आप नहीं कर सकते हो. एक आदमी सब कुछ नहीं कर सकता. नहीं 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 नहीं, आप देखिए अब आप अगर हॉस्टल में भी जाए ना, अभी आप अगर जॉब सर्च करने जाए तो वो भी पूछेंगे कि आपका इस फील्ड में रीनल के फील्ड में कोई मतलब एक्सपीरियंस था क्या, या वेट लॉस में आपने काम किया है क्या, ऐसा होता है. बिल्कुल आप सही कह रहे हैं. लेकिन क्या है, एक योगा टीचर्स को आप अभी आजकल जो जिस तरह का माहौल है, एक योगा टीचर्स को लोग ऑलराउंडर मानते हैं. वो सोचते हैं कि हमें ना हॉस्पिटल जाना पड़े, ना कोई डायग्नोस करने के लिए कोई नई टेस्ट वेस्ट भी नहीं कराने पड़े, और सारा बस योगा टीचर इसी जो कराना है बस ये करा ले, जो भी करना है ये बता दे, और कहीं कुछ करने की जरूरत नहीं. ऑलराउंडर ये सेम आप सोचेंगे, ये हमारे साथ होता है. आप सोचिए हाँ. मेरे क्लाइंट बैठ के मुझे पूछते हैं अच्छा आसन बता दीजिए मैम कौन सा, थोड़ा बहुत जो मैंने पढ़ा उन लोगों के लिए पढ़ा, फिर मुझे लगा अरे भाई मैं ये क्यों कर रही हूँ,
ये तो आपको योगा टीचर के पास जाना चाहिए. अरे वो आप ही बता दो, हम इंटरनेट से देखे कर लेंगे. सो व्हाट इज द थिंग, आजकल लोग सोचते हैं कि मैं इसके पास जा रहा हूँ, आई एम पेइंग एंड लेट मी गेट ऑल द आंसर्स रिलेटेड टू हेल्थ फ्रॉम वन पर्सन ओनली, व्हिच इज नॉट पॉसिबल. एक्चुअली आजकल स्पेशलाइज्ड सर्विसेज की ज्यादा जरूरत है, लेकिन लेकिन गूगल बाबा ने सबको बैंड बजाया हुआ है. बिल्कुल बिल्कुल, आप सोचिए, अब मैंने जैसे योगा के लिए आपको बोला था, तो आप आजकल लोग ये आसना यहाँ वहां से देख ले रहे हैं गूगल से, फिर ये वीडियो लगा लेते हैं. मुझे पता नहीं क्यों लोग वीडियो लगाते हैं, एंड वीडियो लगा के वो अपना घर पे या कहीं भी किए जा रहे हैं. तो आप सोचिए, इतने जो लोग योगा सीख के बैठे हुए हैं, आप लोग उनके पास नहीं जा रहे जो आपको बता पाएंगे कि बॉडी में स्पेसिफिक रीजन के लिए स्पेसिफिक योगा है. तो आप जर्नल सब किए जा रहे हैं, उसके बाद कुछ प्रॉब्लम होगी तो उनको ये भी नहीं पता होगा किस लिए हुआ. ऐसे लोग ही फिर बोलते हैं मैम, ऐसे लोग ही फिर बोलते हैं कि योगा बेकार है, योगा से ये नुकसान हो गया मेरे को. हाँ बिल्कुल, कुछ काम करनी है. यस, वेल आज का हो गया टॉपिक पूरा. हाँ आई थिंक आज का तो दैट शुड बी इनफ. तो सभी लोग मेरे ख्याल से होपफुली रेडी रहेंगे, क्योंकि अब हम आगे एडवांस के लिए भी प्लान कर रहे हैं, राइट? तो जो भी थोड़ा सा स्पेशलाइज करना चाहते हैं तो वो भी अपने लिस्ट में अपना नाम लिखें, और हम लोग प्लान करते हैं, देखते हैं कितने लोग होते हैं. और मैम तो अवेलेबल रहेंगी, ठीक है ना मैम, मिलेंगे ना आप? हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल, होपफुली बिल्कुल, आप पहले से बता देंगे तो आई विल मेक माय सेल्फ अवेलेबल. पूरा प्लान करके किया जाएगा. हाँ जी, उसपे एक आयुर्वेदा पे भी कर सकते हैं, मतलब जैसे अगर आई डोंट नो आप लोग कराते हैं कि नहीं डिटॉक्स वगैरह. अभी आयुर्वेदा के तो मैम अभी आयुर्वेदा से रिलेटेड अगली नेक्स्ट क्लास जो है इनकी आयुर्वेदा से रिलेटेड ही होगी. हां वो शायद आपका है. हां करेक्ट, आहार विहार, दिनचर्या, ऋतुचर्या, इस तरह की कुछ चीजें हम लोग इसमें शामिल कर रहे हैं. हां तो होपफुली कल ही क्लास हो इनका. अच्छा अच्छा, चलिए अच्छी बात है. ओके, सो ऑल द बेस्ट टू ऑल ऑफ यू. Hopefully we'll meet sometime, or I'll see you doing good diet plans and helping your clients. Yeah. Thank you so much. बहुत अच्छा लगा. कुछ students जो जिनसे मैंने interact किया, अभी नाम नहीं लूंगी, बाकी मतलब बहुत लोग हैं, but मुझे बहुत enthusiastic लगे वो, and I am happy कि उन्होंने इतना जानने की कोशिश की nutrition के बारे में. बहुत अच्छा लगा मैडम आपका क्लास करके, थैंक यू सो मच. मुझे भी बहुत अच्छा लगा आप लोगों के साथ. इट वॉज रियली यू नो वेरी इंटरेस्टिंग, क्योंकि कोई अगला पूछता नहीं है तो फिर प्रिपेयर करने में भी कोई मजा नहीं आता. आई ऑलवेज टेल माई स्टूडेंट्स. ठीक है, ओके, सो ऑल ऑफ यू टेक केयर. थैंक यू मैम. ओके, थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू, बाय बाय, गुड डे, बाय.